एक बार एक लालची कुत्ता था जिसे बहुत ज़्यादा खाना पसंद था। एक दिन वो हड्डी चबा रहा था और जब वो एक नदी के पास से गुजरा तो उसे पानी में अपनी अक्स नज़र आई। उसे लगा कि ये कोई और कुत्ता है जिसके मुंह में भी हड्डी है। लालच में आकर उसने दूसरी हड्डी हासिल करने के लिए भौंकना शुरू कर दिया, लेकिन जैसे ही उसने अपना मुंह खोला उसकी हड्डी पानी में गिर गई और वो भूखा रह गया। प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक हासिल हुआ कि लालच बुरी बला है।